ये देखो बच्चों, ये मिनी कार है पर इसका नीचे का हिस्सा गायब है। पता नहीं कहाँ चला गया। ये देखो बच्चों, ये तो मिक्सचर लग रहा है, मिनी मिक्सचर जो हमें छत ढलाई में काम आता है। ये देखो बच्चों, ये एक ट्रक है, मिनी ट्रक है। इस पे हम गिट्टी बालू सब जो लाते हैं वही मिनी ट्रक है।